हेलो ऑल, एम आई ऑडिबल? प्लीज टेल मी समवन। हेलो, एम आई ऑडिबल? प्लीज समवन टेल मी। हेलो, कैन समबडी टेल मी दैट एम आई ऑडिबल? चैतन्य, एम आई ऑडिबल? ओके, यस, थैंक यू। गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। प्रणाम। वेलकम टू द क्लासिकल म्यूजिक ऑफ इंडिया एंड दिस पेज इज क्रिएटेड बाय मिस्टर चैतन्य देशपांडे हु इज जस्ट लाइक माई यंगर ब्रदर। दिस जर्नी वॉज बिगेन इन लास्ट ईयर जून 2020 एंड देर आर टू सीरीज नेमली अ संवाद एंड विरासत। इन संवाद We interacted with maestros, we interacted with the legends, and in Virasat, we interacted with upcoming young artist who has done well in their musical life. Today, it's the 16th episode of Samvad. And after successful journey of 1 year, on 6th of June 2021, we have celebrated our first anniversary. I'm very much thankful to Chaitanya Deshpande for giving this opportunity to me, and we are going to interact with the flute wizard Pandit Ronu Majumdar ji today. Pandit ji needs no introduction actually, but if we need to say something in a one line, then I would like to say that when it is a subject of flute, it is divided into the three eras. The first era, pioneer of Basuri, Pandit Pannalal Ghosh ji. The next era is none other than Pandit Hariprasad Chaurasia ji. And now in today's generation, if we thought about the flute, the first name arrived in our mind is flute wizard Pandit Ronu Majumdar ji. Pandit ji's contribution in music industry is fabulously outstanding, and if we go through his biodata, it will take a lot of time to read, it will take a lot of time to describe his musical journey. His award list is so long, so I would guess we all are interested to directly interact with him. So just give me a second, I will invite him. हेलो।
There is some problem. I think you're muted. You can. There's some mute. Just wait. We are figuring out. Speaker, any? Say something. Still, I can't hear you. Sorry about this. Hello. Am I audible? Yeah. Well, yes. You are audible now. Yes. Pranam, please accept my pranam and welcome to the classical music of India. And we are so much, it's a great honor to have you with us today. You have given some time from your busy schedule. So on behalf of classical music of India, I welcome you and thank you so much, Panditji. Yes. Nice to see you. So you are doing a great services to music, spreading the Bhilkari style, and also today you have joined the any classical music group, which is very good. So I'm here with all the friends and fans speaking. Yes, thank you so much. It's very it's a dream comes true moment for me, because since last many years I'm listening your interviews, I'm attending your interviews, I'm attending your concerts, and today it's an opportunity for me to take your interview. So you can reciprocate my feeling. Yeah. Thank you. See, today I don't see you at my as my student, but I see you as a yes generalist. Yes. You have a double role. Yes, good. Please allow me to address you as a Panditji today, for only for audience today. Yeah. You're most welcome, and yes, this is a very good feeling, and you have a good knowledge of. I'm proud of you to Thank see you. Your growth as a musician, as a person, as a thinker, and. Very good that they have decided to bring you, and I'm here to interview you very sincerely, and best of my knowledge. Thank you so much, Guruji. It's all of your blessings and love. So if aap ijazat de to aaj ka hum session shuru karenge, Pandit ji. Yeah, avashyak. Yes, my very first question is you were born in Varanasi. Yes. Varanasi is a pilgrimage. It is not only pilgrimage for spirituality, but for music as well. Absolutely. So we would like to know, how was the atmosphere when you were living in your childhood at Varanasi? Yeah. Varanasi those days was like a pilgrimage of music, of course, and Tirthisthan of Sangeet. And it was said that Banaras is the best supplier in a, it's not a very good sentence, but that's the way people used to say it, that is the, they are the best supplier of legends to the rest of the world. Because, you know, when Patna wants a festival, they would definitely call Pandit Kishan Maharaj, Anokhe Lal ji, Siddheshwari Devi ji, or Bismillah Khan sahab, or Kanthe Baba, kaun nahi, Gudai Maharaj ji. So list is long, and therefore after that Pandit Rajan Sajan Mishra ji, who were like my elder brothers, recently we lost our great one of the kings of ragas, Rajan Bhaiya. So Banaras, as you have asked about the atmosphere of full of musicality, you should say, not only music, and natural atmosphere was really injected into me because of my father was a patronizer, and he was a flute player because he learned from pioneer of Bansuri, Pandit Panalal Ghoshji, but he was also a patronizer coming from the Jamidar family.
So before the partition, we were a big jamidar. I mean, almost like a, prince of one place. It's called Faridpur. So Okay. because of, by his patronizer's nature, I was allowed to enter as a kid any house. Like ऐसे आप से किशन महाराज जी के घर में घुस नहीं सकते कोई बच्चा से बिना पूछे. तो हम तो भानु दादा का बेटा है तो आ सकता है. तो जाके सुनते वाह थे हिसाब से किसी भी घर में. मैं हम लोग रहते थे इन बिटवीन देयर वर टू एरियाज ऑफ म्यूजिशियंस एरिया जहां म्यूजिशियन रहते हैं. जैसे पुणे में एक खास जगह है उसको सदाशिव पेट बोलते हैं. तो यस इसका एक अलग आई थिंक यू स्टे देयर ऑल्सो. यस पंडित रामदास पंचोले स्टेज देयर माई ग्रेट फ्रेंड एंड इट गोज लाइक दैट ऑन एंड ऑन. सो व्हाट कैन आई से. सो देयर वर टू एरियाज. वन इज रामापुरा एंड वन इज कबीर चौरा. एंड माई हाउस वॉज द हरिश्चंद्र घाट बिहाइंड द हरिश्चंद्र ओके घाट सोनारपुरा. सो आई कुड गो टू बोथ द प्लेसेस एंड सो दैट एटमोस्फियर आई विल नेवर फॉरगेट. उसने मुझे आर्टिस्ट जितना भी मैं हूं मुझे बनाने में मदद की और वो आत्मा मुझे मिला. आज भी है मगर आज उतना नहीं है. वो बनारस अलग था. हर गली में जैसे आध्यात्मिक के मंत्र गूंजते थे वेदों के पाठ सिखाए जाते थे वहां वेदशाला होते थे या फिर संगीत की कक्षाएं. तो ये दोनों चीज का बनारस में जो संगम था आध्यात्म और संगीत तो इसका कोई जोड़ आपको कहीं मिलेगा नहीं. फिर 73 में मैं बहुत कम उम्र में बंबई चला आया. व्हेन आई वाज जस्ट 10 इयर्स ओल्ड एंड आई केप गोइंग बैक बट माय फादर हैड ए डिस्पेंसरी हियर सो ही वाज ऑफर्ड टू ओपन ए होम्योपैथिक डिस्पेंसरी सो वी केम हियर. Wow. So you must be missing those days till now. And you had a wonderful atmosphere. I cherish those moments and it just keeps ringing. Those ठुमरी के वो जो वो किसी सपने की तरह कभी कभी मुझे एक लगता है कि कोई पुकार रहा है. बिस्मिल्लाह माता के फूल कहीं मेरे कान में बज रहे हैं जैसे. Wow, it's so पीलो important. वो तो फोटो कॉपी करने से नहीं होगा कि वो कलाकार ऐसे बजा रहा है मैं भी ऐसे बजा लूं वो ऐसे बजा रहा है मैं ऐसे. आपको पीलू की आत्मा समझनी पड़ेगी तो तब आप बनेंगे. नहीं तो आप किसी के जैसे दिखते नहीं तो आप फोटो कॉपी से क्या मिलेगा. तो आप कभी बिल्कुल भी आपके जैसा साउंड नहीं होंगे. वेरी सो वेरी इंपॉर्टेंट मैसेज एक्चुअली. इंपॉर्टेंट मैसेज टू पीपल हु ट्राई टू बी अदर्स लाइक. यू कांट बी अदर्स लाइक बिकॉज यू आर नॉट दैट पर्सन. हाउ कैन यू डू दैट. यू कैन टेक इंस्पिरेशन दैट्स ऑल. बी योर सेल्फ प्ले लाइक यू वॉन्ट टू प्ले. Wow, inspiring. Yes, so as you said that your first guru is your father, Dr. Bhanu Das Majumdar ji, who was actually homeopathic doctor. यस डॉक्टर भानु मजुमदार ही मेरे प्रथम गुरु रहे. और उन्होंने पन्ना बाबू से जितना भी उनको शिक्षा मिली और इसीलिए आप देखते होंगे मैं सेवन होल टेक्निक से टेक्निक कहना गलत है एक पद्धति बजाने की जो पद्धति है वो मैं उसी को मैं बजाता हूँ क्योंकि पन्ना बाबू भी वही बजाते थे. और मगर मेरी फिंगरिंग पन्ना बाबू जैसी नहीं है. मेरी फिंगरिंग तो शहनाई वाली है जो इस तरह से पकड़ के सामने से कोमल नोट खोलना. मैं तो साइड से खोलता हूँ मगर ये पंडित विजय राघव राव जी का डेवलप किया हुआ जिससे कोई भी स्टाइल हाथ में अटक नहीं सकता आपके. जैसे आप वाह मुश्किल से मुश्किल गायकी अगर बजाएं जो आप सुनते इमदाद खान घराना में एक से एक गायकी बड़ा मुश्किल है बजाना या मैहर घराने की गायकी है या कुंवर श्याम गोसाई या किराना हो सब आपके हाथ में आ सकता है बशर्ते आप मेहनत करें. मेहनत से के बिना तो कुछ भी नहीं होगा चाहे वो कोई भी घराना हो. Yes, we would like to know more about your other musical gurus, about your Talim and your training from or your musical Talim journey actually. तालीम जर्नी इज अ वेरी गुड फीलिंग इन माई हार्ट बिकॉज आई कैन से दैट आई एम वन ऑफ द मोस्ट फॉर्चुनेट म्यूजिक प्रैक्टिशनर हु गॉट फोर किंग्स ऑफ म्यूजिक एज माई गुरु.
And starting from my father, he was not a full-time musician, but you know, the pure Pannava was something called, you know, the basic sargam and techniques or palta and things like that. Then I went to Pandit Lakshman Prasad Jaipur wale, जो कि इतने बड़े गायक थे कि उनको आमिर खान साहब भी बोलते थे कि इनके बाद मैं नहीं गाऊंगा। आप सोचिए, मैंने हमसे देखा, यहाँ पे बंबई में एक फेस्टिवल, तब इतना गुणीदास और ये सब नहीं था, तब का जो फेस्टिवल था एक ही होता था टॉप में, मैं लेट 70s की बात कर रहा हूँ, ओके ओके, तो ज्यादा टॉप में हरिदास संगीत सम्मेलन होता था जो रंग भवन में होता था, तो वहां पे पंडित गाए लक्ष्मण प्रसाद जी, और उसके बाद आमिर खान साहब का गाना शेड्यूल में हुआ था, मगर उनका गाना जब उन्होंने सुना काफी मल्हार, तो बोले कि राजकारी घटा घूम कर आई, गरज गरज उमड़ घुमड़ चहुदिशी अंधेर कारी बिजुरी चमकाई। तो वो सुन के बोले कि अरे ये तो मल्हार के राजा है, इनके बाद मैं कैसे गा सकता हूँ। आज मैं पंडित जी के घर जाऊंगा और मेरा गाना आप लोग कल सुन सकते हैं। आमिर खान साहब मेरे सामने 1975 में 12 साल का था, नहीं मुंबई में। तो उस जमाने में एक कलाकार का दूसरे कलाकार के प्रति तारीफ करते वक्त कंजूसी नहीं करते थे। आप जानते हैं कि ये स्टाइल में करें, मगर आप बोल नहीं रहे हैं क्योंकि आपको बोलना नहीं है, आप सोच रहे हैं कि अगर बोल दूंगा तो मैं छोटा हो जाऊंगा, ऐसा नहीं है, आप बोलेंगे तो और बड़े हो जाएंगे, सच्चाई को कोई छुपा नहीं सकता। अगर आप स्टाइल मेकर हैं तो 3-4 दिन आप छुपा के रख सकेंगे, लोग मानने लगेंगे ना कि ये अलग साउंड होते हैं। तो इसीलिए उस जमाने में मैंने ये चीज देखा था कि एक दूसरे का सम्मान करते थे कलाकार लोग, जवाब नहीं था। उस समय को थोड़ा मैं मिस करता हूँ और सोचता हूँ कि हम थोड़ा उनके जैसे बन जाए। So there is a little bit change in today's generation. So you are expecting to हम थोड़ा उनके बनना चाहिए अभी अभी के आर्टिस्ट। जी जी हाँ, कॉस तो बाय बाय, एकदम सही बोल रहे हैं, क्योंकि अभी थोड़ा हम थोड़ा टेक्नो हो गए हैं। Let me be little, I might sound funny, but techno in the sense we are more into marketing, we are more into आत्ममुग्धित, मतलब हम अपने से बहुत ज्यादा प्यार करना चाहते हैं, मगर वो जो एक संतुष्टि मिलती है दूसरों के लिए कुछ करने से, उस एलिमेंट से हम दूर रह जाते हैं। क्योंकि जब मैं आपको, अगर मैं हूं तो मैं क्या हूं, अगर तुम हो तो तुम क्या हो, अगर हम हैं तो हम हैं, तो वो हम बन पा रहे हैं। हम लोग आई स्पेशलिस्ट हो गए हैं, तो थोड़े आंख के डॉक्टर बन गए हम लोग। दिस इज अ फनी साइड ऑफ इट, बट यू नो दैट आई स्पेशलिस्ट इज गोइंग टू बी वेरी डेंजरस, बिकॉज देन यू जस्ट प्रेज योरसेल्फ एंड यू हैव टू सी बट व्हाट अदर्स आर डूइंग, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। यू आर आल्सो फॉर्चुनेट टू गेट अ डार्लिंग फ्रॉम भारत रत्न Pandit Ravi Shankar ji, and you also disciple of Pandit Vijay Rao Raji. Thoda sa, I forgot to mention that. ये बात तो बहुत ही आध्यात्मिक है, क्योंकि अभी as you know this is his 96th year of his you know महापरायण, yes. Because this kind of people जो बांसुरी के बादशाह होते हैं या गाने के बादशाह होते हैं, वो कभी मरते नहीं, उनका संगीत जिंदा रहता है। तो वो बस यही कहूंगा कि वो इतने गुणी थे कि उनका 10% भी मैं नहीं ले पाया। वो रागों के बादशाह थे पंडित विजय राघव राव जी। आप लोगों ने महापरायण दिवस में, क्योंकि आप उनके ग्रैंड शिष्य हैं, तो मेरे से जितनी शिक्षा पिछले 20 साल में आपने पाई वो बहुत अच्छे तरह से लिया आपने। तो दोस्तों मैं इतना कहना चाहूंगा कि जैसे कि अमृत वर्षिनी, दरबारी कानड़ा, ऐसे ऐसे रागों को वो सिद्ध करके रखे थे कि उनके जैसा बजाना असंभव सा लगता है, प्योर एकदम। और तानों में इतनी सफाई, आप जानते हो तानों के छंदकारी में, जो मैया घराने की खास बात है, बीनकारी के साथ छंदकारी भी होना चाहिए, गतकारी तो होगा
गतकारी होगा कैसे अगर छंदकारी नहीं है तो? एक दो तीन चार पांच सात, एक दो तीन चार पांच सात, एक दो तीन, एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन, एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन, एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन, एक दो, एक दो तीन चार पांच, एक। तो ये जो वैराइटीज है उसको तानों में लाना, मामा गा रहे मेरे गामा पर रे गामा दा नी रे गा ने रे सा नी दा मामा दा मामा गा रे साहब। अगर इसी को अभी चिल्ला बनाए तो मामा गा रहे मेरे गामा पर गामा दा नी रे रे सा नी दा मामा दा मामा गा रे साहब, रे गामा रे गामा नी गा ने रे गामा पर गा रे सा नी दा मामा दा मामा गा रे मेरे गामा पर। तो ये जो बात है, एक एक छंद के जो सिंकोपेशन है, इंग्लिश में बोलते हैं सिंकोपेटेड, मतलब लयकारी में जब उसकी कटिंग आती है, छह के बाद सात, अगर छह और आप दो करेंगे या आप छह और दस करेंगे तो 16 बनेगा। बाप एक रे दो तीन चार पांच, एक बेटे, दो तीन चार पांच नौ दस, एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार पांच सात आठ नौ दस। तो अगर साउथ इंडियन हिसाब से बोले, जिस लय तो लय है, तो उसकी बात इतनी अच्छी उनके तानों में थी। और जो आप कह रहे मेरे दादा गुरु, जो बाद में मेरे गुरु जी हो गए, भारत रत्न पंडित रविशंकर जी, वो तो पहले उनकी बहुत याद आ रही थी। उनका एक किस्सा कि किसी ने उनको कह दिया कि आपसे इंटरव्यू लेना चाहते हैं, आप गॉड ऑफ पितार हैं, तो उन्होंने बोला आई थिंक यू आर हैव कम टू ए रॉन्ग प्लेस। ओ माय बोले नो गॉड, नो नो, कम टू द रॉन्ग प्लेस, यू आर गॉड ऑफ सितार पंडित जी, रविशंकर जी। बोले नो नो नो, आई कैन नॉट बी गॉड ऑफ सितार बिकॉज गॉड नेवर मेक्स मिस्टेक। इफ यू वॉन्ट टू रियली रेस्पेक्ट, यू कैन से यू नो सितार मास्टर और विजार्ड और किंग और सम गिव सम टैग टू मी, बट डोंट कॉल मी गॉड, नेवर मेक्स मिस्टेक। आई मस्ट हैव प्लेड सम रॉन्ग थियाइस इन माई लाइफ, तो हाउ कैन आई बी गॉड ऑफ समथिंग। सो ही स्टॉप्ड इन फ्रंट ऑफ मी इन 95 लोधी स्टेट। ही सेड मैं भगवान नहीं हो सकता हूं, तो ये भगवान ऑफ तबला, भगवान ऑफ बांसुरी, ये बंद करो। तो ये उनकी याद कल ही आ रही थी, सब लोग बोल रहे थे कि जब पंडित रविशंकर जी जो भारतीय संगीत के भीष्म पितामह हैं, तो वो ही अगर बोलते हैं कि मैं गॉड ऑफ सितार नहीं हो सकता, तो फिर अभी कैसे उनके बाद वाले लोग कैसे कहला सकते हैं? ये तो डर लगता है, पंडित जी को याद करते हैं तो लगता है कि वो सचमुच भीष्म पितामह थे। भारत रत्न, जैसे कि एम एस बिल्कुल सुब्बलक्ष्मी जी ने कहा कि भारत रत्न उनके लिए छोटा शब्द है, वो विश्व रत्न। भारत रत्न इज नॉट इनफ टू यू नो पोर्ट्रे और यू नो टू शोकेस और पुट इन वर्ड्स और समथिंग लाइक दैट, यू कांट डू दैट। वेरी डीप थॉट ही एक्चुअली टोल्ड डीप अस थॉट, दैट, वेरी डीप ये आप थॉट। सोच के देखिए ना, अगर मैंने कोई ना कोई तो श्रुति कभी गलत लगाया होगा, तो फिर मैं गॉड ऑफ बांसुरी कैसे बन सकता हूँ? कोई उसका है लॉजिक? आप ही बोलिए, अगर मैं गलत हूं तो मुझे सिद्ध करके बताइए। जैसे Absolutely धर्म चर्चा होती है, ऐसे संगीत चर्चा भी तो हेल्दी डिस्कशन से ही तो असली घी निकल के आएगा, कि ऐसे ही झूठ से होगा? नहीं होगा ना। वाह वाह, पंडित जी, इट्स रियली इंस्पायरिंग एंड यू हैव गिवन अ लॉट ऑफ डीप थॉट्स टू थिंक ऑन अस। सो आई एम मूविंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज यूजुअली माय पर्सनल एक्सपीरियंस एंड आई फील दैट so many music listeners had this experience. The thing is, when it comes to the instrument as a flute, if I accidentally listening to any audio tape or if I accidentally listening a flute on radio or something, and if I don't know who is the artist, then it is very difficult to understand who is playing. There are so many talented artists across the world, but flute sound is—it's very difficult to recognize who is playing. Like if I'm playing flute and one of my friend also playing flute, and I send you an audio tape to some another friend, so it won't be possible. उसने क्या बजाया और उसके friend ने क्या बजाया? But when it comes to you, एक single phrase भी अगर सुनाई दिया गुरुजी, एक single कसीद, एक single main, then people suddenly understand that this is played by Pandit Ronu Mazumdar ji. So I'm very much interested to know, you have written a very different sound. You are a style maker, actually. You are a style maker. So how did you create that sound, or what is the secret behind it? Because in vocal, what happens? There is a spiritual story behind it, which I'm very happy you are. I'm surprised and also it's a pleasant surprise, I must say,
that you are asking me this very deep question, actually. Is because it is to recognize a vocal. We can immediately understand Pandit Jaswarji's voice. We can easily understand Pandit Bhimsenji's voice. We can understand Pandit Abhishekibala's voice. But in case of flute, usually, in case of flute, it's very difficult to understand who is flute. But it's absolutely in your exceptional. Because your sound is so different and so powerful. And a single phrase, single main gusset, we just realize that this is played by Pantromu Chundabhani. Thank you so much. Probably I did not get that recognition in early stage of my life due to many reasons. But I was not doing it to get some award or some recognition. I did not purposely make my sound or something. It so happened that I was into, as you know, because you have learned from me. So I was into spirituality, preaching, and, you know, other things. And so I was reading, I used to go to Osho Commune to play a lot. And you know, other than all these things, he said one thing which really touched my heart, that you can't be like others because you don't look like the others. You are born unique. Try to understand. जो लोग बोलते हैं यानी कि मैं अभी जाकिर भाई जैसा बजाऊंगा, मैं हैरान हो जाता हूँ, कैसे बजा सकते हैं आप उनके जैसा? आप इंस्पिरेशन ले सकते हैं, आप आपके जैसा बजाइए ना, आप उनके जैसा क्या करके क्या आप पा लेंगे? कुछ नहीं पाएंगे, मैं बता रहा हूँ। एंड में फ्रस्ट्रेशन के सिवा कुछ हाथ नहीं लगेगा, क्योंकि आप हरदम यही सोचेंगे कि पूरी एनर्जी तो कॉपी करने में चली गई, तभी बचा क्या? जीरो। तो देखिए, ये जो मुझे इतने कहा, मैं ऐसे क्या आप उनके जैसे नहीं बजा सकते? मैंने कहा नहीं। बोले क्यों? बोले क्योंकि मैं उनके जैसा दिखता ही नहीं। तो हंसने लगा, बोले यू गेव ऑलवेज मिस्चीवियस आंसर। आई सेड दिस इज ए स्पिरिचुअल आंसर, इट्स नॉट मिस्चीवियस आंसर, ये स्पिरिचुअल आंसर है। मैंने बोला वैसे वो भी मेरे जैसा बजा नहीं सकता है। बोले क्यों? बोले मैंने कहा वो भी मेरे जैसे दिखते नहीं। यूनिक, वो भी यूनिक है, हम सब यूनिक है, क्योंकि कुछ ना कुछ हर व्यक्ति में भगवान खास देता है। ये समझने की जरूरत है, जब हम किसी को गॉड ऑफ समथिंग बोलते हैं तो हम इंस्ट्रूमेंट को छोटा कर देते हैं, क्योंकि तेंदुलकर बहुत बड़े प्लेयर हैं, और मैं तो कपिल देव, मैं तो क्रिकेट खेलता था, आप जानते हैं, लास्ट टाइम्स ऑफ इंडिया के लिए मैं शिवाजी पार्क में जाके तौफिक के साथ खेला मैंने प्रैक्टिकली, और उसको छक्का भी मारा मैंने। तो सचिन तेंदुलकर बहुत बड़े हो सकते हैं, मगर वो क्रिकेट से बड़े तो नहीं है ना। आप सब्जेक्ट से बड़े कैसे हो सकते हैं? तो जब आप व्यक्ति करते करते सब्जेक्ट से बड़ा मानने लगते हैं तो गड़बड़ हो जाती है। सब्जेक्ट आप बोलते हैं कि नहीं, अभी इसके आगे ये हो ही नहीं सकता। एक तबला प्लेयर ने कहा मुझसे, ये भी इसके आगे कुछ मैं सोच नहीं सकता। मैंने कहा तुम्हारी गलती है, क्योंकि तुमने लिमिटेशन खड़ा कर दिया। अभी सब्जेक्ट का कोई लिमिटेशन नहीं है, सब्जेक्ट सागर है। सागर में गागर निकाल के लाना है। अब वो गागर आपकी कितनी बड़ी है आप देख लो। अगेन दिस इज अ वेरी डीप थॉट, एंड आई थिंक इट इज, यू नो, यू आर शोइंग सम ग्रेट पाथ टू ऑल ऑफ अस। सो वी शुड फोकस, एंड समबडी हैज टू शो दिस पाथ, बिकॉज इफ एवरीवन इज रनिंग थ्रू द सेम thing, then it's difficult to understand whether I'm going on the right direction or I'm going on the right wrong direction. मैं फिर से इसमें ऐड करूंगा, लोग किसी का कैसेट लगा के लोग वैसे मैनरिज्म भी करने लगते हैं कि ऐसे बजाऊं तो मैं भी ऐसे बजाऊं, वैसे कर दूं मैं वैसे कर दूं, तो सारी एनर्जी उनकी उसी में चली जाती है। तब तक अपना साउंड कुछ खोजते, जिन खोजा तिन पाया। गुरु गोविंद सिंह जी कहते थे कि जब बाण लागे तब भाग जागे, जब बाण यहाँ लगेगा ना तब हृदय में से दुख निकलेगा, तब वो गम के आलाप में से वो स्वर निकलेंगे जिसको सुन के लोग रोएंगे। आपका एनर्जी तो आप दूसरों के जैसे बनने में ही लगा दिए, तो आप कार्बन कॉपी नहीं बनेंगे तो क्या? ये मुझे किसी ने, सबसे पहले ये मुझे किशोरी आमोनकर जी ने कहा था कि तुम्हारा साउंड अलग है। मेरे डॉक्यूमेंट्री जो फिल्म बनाया उसमें दिलशाद खान साहब ने कहा दोनों को पहचानता हूं मैं उसके साउंड से। तो वो मुझे तो मालूम नहीं था कि ऐसा बड़ा शब्द वो बोलेंगे मेरे लिए। तो मैं, मुझे लगा कि मेरी मेहनत थोड़ी सफल
हुई कि मैं बांसुरी, सुनोगे? और हाँ फिर पन्ना बाबू के नाम पे बजा रहा था, तो मेरे बड़े भाई समान नयन घोष जी जो है वो माइक्रोफोन में आके बोले कि उन्होंने, मैं छोटा भाई हूँ, मेरे नाम से ही पुकारते हैं वो, और वो पन्ना बाबू के भतीजे हैं तो मुझे भी सम्मान है उनके लिए, और विद्वान है, सच्चा बोलते हैं। तो बोले कि बहुत फ्रेजेस को रोनू ने पॉसिबल कर दिया बांसुरी में बजाना, जो पॉसिबल नहीं था स्टेज पे वो नेहरू सेंटर एब्सोल्युटली में। तो मैंने बोला सबका ध्यान होता है, आप रिकॉग्निशन के लिए मत बजाइए, आप सब्जेक्ट के प्रेम के लिए बजाइए, रिकॉग्निशन वाह, आपको गुरु करेगा। डोंट रन बिहाइंड द सक्सेस, रन बिहाइंड द सब्जेक्ट, देयर आर टू जी एस्पेक्ट। यस, सब्जेक्ट के लिए ऑब्सेशन होना चाहिए, सक्सेस के लिए ऑब्सेशन, और इतना जद्दोजहद सक्सेस लेके हम सब्जेक्ट को छोटा करेंगे, सक्सेस आपके पीछे भागेगा। मैं म्यूजिक लवर्स को वाह ये कहना चाहता हूँ कि, और जो म्यूजिक के सीखने वाले हैं, अगर वो फुल टाइम लेना चाहते हैं या कुछ भी करना चाहते हैं, ईमानदारी रखिए अपने सब्जेक्ट से। अगर सब्जेक्ट तैयार नहीं हुआ है तो इतना जल्दबाजी मत करिए फुल टाइम लेने के लिए, आप सब्जेक्ट का अपमान करेंगे, क्योंकि लोग सोचेंगे शायद फ्लूट ऐसा ही बजता होगा, और जो आम आदमी है उसको क्या मालूम, वो सोचेगा बांसुरी शायद वैसा ही बजता है जैसा ये सुनने में आ रहा है अभी, तो उनको बेचारे कॉमन मैन, उनको तो मालूम नहीं ना मोस्टली, बट सम पीपल आर नॉट फूल्स, दे विल अंडरस्टैंड व्हाट इज गुड एंड बैड। सो एब्सोल्युटली ट्राई टू बी ऑनेस्ट टू द सब्जेक्ट, इट्स गोना बी ग्रेट, एंड दैट्स माय मैसेज। वाह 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 वाह, ग्रेट ग्रेट गुरुजी, दैट इज द आई थिंक दैट इज द रीजन दैट यू ऑफन से टू ऑल म्यूजिकल स्टूडेंट्स दैट यू जस्ट बी विथ योर सेल्फ, एंड एब्सोल्युटली आई थिंक दिस इज द सीक्रेट बिहाइंड दैट यू हैव यू आर रिस्पॉन्सिबल टू पॉपुलराइज योर ओन यूनिक स्टाइल and you made your own style, I think. थैंक यू। Wow. आई Wow. बिलीव इन, एंड आई वांट टू कन्वे दिस टू ऑल ऑफ यू, नॉट ओनली माय स्टूडेंट्स, हूएवर आर सीरियस अबाउट म्यूजिक, पैशनेट अबाउट म्यूजिक, आई वुड से द सेम थिंग टिल द लास्ट डे ऑफ माय लाइफ, दैट बी योरसेल्फ, बी ऑनेस्ट टू योर सब्जेक्ट, नोबडी कैन स्टॉप यू, नथिंग कैन स्टॉप यू, यू आर गोइंग टू बी यूनिक, इट्स ओशन ऑफ थिंग्स विच आर रेडी टू come to वाह you, you just have to welcome them, please come to me, वाह, they will come to you। थैंक यू सो मच फॉर वंडरफुल गाइडेंस पंडित जी. आई विल गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. एज यू सेड दैट योर फादर वाज नॉट अ प्रोफेशनल म्यूजिशियन, बट ही वाज अ प्रोफेशनल होम्योपैथिक डॉक्टर एंड ही वाज अ ग्रेट पेंटर. ग्रेट पेंटर। And he was so fortunate to get a taaleem from directly pioneer of the Bansuri, that is Panna Babu, from Pandit Panna Babu. Yes. So, I think he must share some unique story of Panna Babu about in your childhood, or he might use to share with you something about Panna Babu. Can you just share with us anything which is unique about Panna Babu, and it's an untold story that. Oh, this story I told, of course, Devendra Murdeshwar Kaka, who passed away, was son-in-law and disciple of Panna Babu, Pandit Devendra Murdeshwar, one of the greatest flutist of that era. And I shared with him this. And my father was in some period of Panna Babu's life, because Panna Babu went very early, 1960, as you know, before I was even born. So, वो एक एरिया में दिल्ली में कोई कम्युनल राइट्स चल रहे थे, राइट्स जो होते हैं, या कुछ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन में कुछ झगड़ा हो रहा था या कुछ हो रहा था, तो एक एरिया में थोड़ा पन्ना बाबू फंस गए थे। मतलब अभी मोबाइल तो इतना जमाना नहीं था दिल्ली के, बहुत ये कोई ऐसे कोई बहुत बिजी एरिया में कहीं पे, तो वहां पे ठहरे हुए थे। तो पिताजी बहुत हरफन मौला बोलते हैं ना, ऑलराउंडर थे, और उनको शूटिंग भी आता था और उनको मोटरसाइकिल भी चलाना आता था, वो आर्मी को भी सर्व कर चुके थे, और वो बहुत निर्भय एक व्यक्ति थे डॉक्टर मजुमदार। तो उनकी हैंडराइटिंग लोग अपने घर में फ्रेम करके रखते थे, ऐसे एक पर्सनालिटी। तो वो पन्ना बाबू को अपने मोटरसाइकिल में पीछे बैठा के
और निर्भय होके कुछ भी कॉन्सिक्वेंसेस हो उसको फेस करके उनको बचा के लाए थे सेफ है। तो ये बहुत नयन दादा को भी मालूम है ये किस्सा, तो ये बहुत एक बड़ा किस्सा जो अनफॉर्चुनेटली उनके किताब में जो विश्वास कुलकर्णी जी लिखे उसमें इंक्लूड नहीं हो सका, क्योंकि मेरे पास वो तब विश्वास जी की मेरी मुलाकात नहीं हुई थी। तो ये अनटोल्ड अगर पूछे तो ये एक अनटोल्ड स्टोरी है। और पन्ना बाबू थे, भानु तूने बहुत देरी से शुरू किया, तो जब भी तुम्हारे घर में सुर ताल का समझ लेके कोई पैदा होगा तो उसको सिखाना। तो फिर 1963 में जब मैं उनके गुजरने के 3 साल बाद पैदा हुआ, तो एज यू नो द फेमस स्टोरी वेट 5-6 साल में की उम्र में मैंने बहुत सारे फ्लूट तोड़ दिए थे मेरे खिलौना समझ के, तो वो सजा पिताजी ने दी थी, वो मुझे दंड दिया था कि जितना आप फ्लूट आपने तोड़ा है उतना ही घंटा रियाज करना पड़ेगा, अभ्यास करना पड़ेगा। उनकी सजा देने का थोड़ा स्टाइल अलग था। तो ये एक खास बात। वेरी नाइस, वेरी नाइस पंडित जी. वाह. इन पंडित जी, इन केस इफ आई फाइंड एनी रिलेवेंट क्वेश्चन फ्रॉम द ऑडियंस, कैन आई जस्ट टेक टेक ओ और यस कंसिडर? यस यस या यस दैट इज आवर गोल यू नो टू मेक पीपल यू नो। यस ओके. चैतन्य हैज नाइस क्वेश्चन कि तबला साथ संगत के बारे में आपका क्या ख्याल है, किस तरह से साथ संगत की आप अपेक्षा करते हैं जब आप स्टेज पे परफॉर्म करते हैं, कंसर्ट करते हैं? ये बहुत मुश्किल है बोलना, क्योंकि इसमें अपनी सोच सब लोग अलग अलग रखते हैं। फिर भी मैं इतना ही एक्सपेक्ट करूंगा कि तबला प्लेयर थोड़ा मुझे भी सुने तो बहुत अच्छा हो जाए। तो वो तबला का जो परिभाषा है वो बदलता चला गया। मैंने 4 जनरेशन के साथ बजाया, सारंग पंडित किशन महाराज भी एज यू नो बहुत दफे मेरे साथ बजाए। तो उसके बाद मैंने स्वपन चौधरी जी, जाकिर हुसैन जी और कुमार बोस जी, अरिंदो चर जी, ये जो जनरेशन आया इनके साथ मैंने बहुत बजाया। कैन यू हियर यस मी? पंडित. यस यस नाउ नाउ यस या इज आई देयर एम वेरी एनी सॉरी चेंज? फॉर दिस बिकॉज ऑफ द हेवी रेन। फर्स्ट टाइम इट हैपेंड दैट आवर वाईफाई वाज टोटली गॉन, वी हैव टू सी व्हाट हैपेंड, एंड द नेट वाज आल्सो द डेटा वाज नॉट वर्किंग। So, यस नो sorry प्रॉब्लम. for यस lots of this confusion. नो I'm प्रॉब्लम back. पंडित. यस नो प्रॉब्लम. सो यस, वी आर talking about the company of Chaitanya Christian. So, what we expecting from the tabla player in your stage? How it should be accompanied? हाँ, सबसे बड़ी बात यह है कि एक टीम होता है स्टेज पे, हम एक हो जाते हैं। हमारे गुरु जी पंडित रविशंकर जी, उस्ताद अलरखा खान साहब एक टीम हो जाते थे, तो हम सोचते हैं कि वो भी हमारे म्यूजिक के हिसाब से चले। जब वो अपना दिखाने लगते हैं और हम सोचने लगते हैं कि हम अपना, जब वही बात आ गई मैं हो जाते हैं, तो फिर तो उनसे ये उम्मीद रहती है, उनको भी हमसे ये उम्मीद रहती है कि हम एक हो जाए, एक तस्वीर को एक ही नजर से देखें। तो इट्स नॉट दैट ही इज ट्राइंग टू गेट सम अटेंशन और आई एम गोइंग, अटेंशन का प्रॉब्लम इसमें, ग्लैमर इज द बिगेस्ट एनिमी आई थिंक। लेट मी बी वेरी क्लियर ऑन दिस, व्हेन यू थिंक अबाउट योर ओन प्रेजेंस एंड यू नो आई डोंट वांट टू नेम फ्यू बट यू नो देयर विल बी मेनी प्लेयर्स हु विल इवन ट्राई टू मेक देयर प्रेजेंस ड्यूरिंग द हाला, सो इट्स ए ह्यूज प्रॉब्लम, दे आर नॉट इन्वॉल्व इन द म्यूजिक। So, वो सब चीजें तो है, लोगों को मालूम है, लोग अच्छा अभी रिस्पॉन्ड भी कर रहे हैं उससे, और लोग खुद ही अभी अच्छा एकॉम्पनीमेंट आशा करते हैं कि अच्छा सुने और अच्छा संगीत मिले हमको। इतना डिस्ट्रैक्टेड म्यूजिक का बहुत मुश्किल है, लोग शांति के लिए आते हैं वहां पे हमको सुनने के लिए। थैंक यू गुरुजी फॉर दिस वंडरफुल अगेन. आई एम गोइंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन.
in your 80s, I want to talk about your career growth path in your 80s or early 80s. Because that time Pandit Chaurasiaji was already established, and there are so many other players as well. So do you face any kind of challenges in your career path, or do you face any kind of struggle which you would like to share with us? I think every musician or any जो होते हैं, तो अगर वो किसी फेमस घराने से नहीं आ रहे हैं, फेमस फादर नहीं है, और वो तो उनको अपना बात प्रूफ करने के लिए तो बहुत दुख झेलना ही पड़ते हैं, तो वो मेरे साथ भी हुआ, तो अच्छा ही है। जो चीज आसानी से मिल जाए तो उसका कीमत होता नहीं, तो इसीलिए जो अभी नेपोटिज्म की बात अब हो रही है, जब से सुशांत सिंह राजपूत गए, नेपोटिज्म तो तब हमारे, देखिए हमारे क्लासिकल म्यूजिक में नेपोटिज्म इज अ गुड थिंग, इट्स कंसीडर्ड ए खानदानी विरासत, क्योंकि अगर नेपोटिज्म नहीं होगा तो तानसेन की विरासत कहां से आएगी। तो वो मियां बाफिर तक तो मुझे याद, मैं कल ही देख रहा था, तो कितना अच्छा विरासत है ना, ये विरासत है अपनी, रामपुर घराने का विरासत है, इसका विरासत है। तो मगर फिर भी जो, क्योंकि ये राजाओं के दरबार से निकल के ये थोड़ा सा मार्केटिंग के ऊपर बहुत चला गया, तो अपनी बात प्रूफ करने के लिए मुझे भी बहुत स्ट्रगल करना पड़ा, क्योंकि तभी बहुत लोग बस पंडित जी के जैसा कॉपी ही बजा रहे थे, तो मेरा साउंड जो नया लग रहा था सबको, तो कोई भी नया चीज को, आप भी एक नया ब्रांड को खरीदेंगे तो आपको डर तो लगता है कि अगर ये शर्ट नहीं अच्छा हुआ तो क्या करेंगे। सो इट्स काइंड ऑफ रिस्क टू यू नो कॉल ए न्यू आर्टिस्ट टू साउंड डिफरेंट, टेस्टेड एंड ट्राइड माल तो सब खरीदना चाहते हैं, तो मैं थोड़ा नया प्रोडक्ट था, तो थोड़ा बिकने में समय लगा, मगर फिर बिकने लगा, तो है। अगर चल गया तो फिर चल पड़ता है। But later on, you work with every genre of music. You work with Bollywood, you work with topmost international artists like Larry Gurel, then George Harrison, then Lee Gurel. So you touched every genre. So during the time your struggle was going, and during the time you were trying to stand firmly in this field, later on the whole world will be eyewitness of what you did and how much your contribution in this world. I would say that these were all very, very absolutely, you know, genius. I mean, more than genius, if there is any word, you know. So they all contributed to my growth, my thinking, and especially I would talk about Ray Cooder and Larry Kurian. Ray Cooder was very much spiritual, you can say, in his sound. And there was a piece I played of Tagore music in that Hollow Bamboo jo foreign mein bana tha mera, Santa Barbara mein. To wo unhone water surfing karke aake, you know, jo sound nikala unhone, mere rongte khade ho gaye. To maine dekha, ek cheez sikha unse ki kabhi kabhi bahut simple hona mushkil hai. It is difficult to be simple in music. So I saw him, he's almost playing nothing with me, just trying to feel the vibes of the piece, and didn't even ask me what to play, just started just accompanying me. So it's a big thing. And jazz ke bahut sare aspect maine Larry Coryell se to bahut deeply sikha, aur George ne bhi usme bahut roshni dala, aur mujhe bahut kuch usse sikhne ko mila. Aur hamare sab saal tak we had a nice group called Bombay Jazz, so we toured almost of the world with that group, Larry Coryell, George Brooks, and our young fantastic tabla player Aditya Kalyanpur and myself. So we four had a wonderful group, and unfortunately I was just talking to Aditya that, you know, after Larry ji passed away, it's not happening, but it will, there will be something. And you know, nobody can replace the one of the father of guitar, Larry Coryell, but his passing away has brought big void to the world music guitar playing, you can say.
सो बहुत कुछ इनसे सीखा और बॉलीवुड का तो मेरा जर्नी आप सब जानते ही हैं, जो अजीब ढंग से शुरू हुआ और बहुत कुछ मिला मुझे। वो क्वेश्चन तो मैं आने वाला हूँ मुंजी जी की, आपका बॉलीवुड बहुत ही मेरी आवाज आ रही है? हाँ, थोड़ा ब्रेक हो रहा था, बट आई थिंक इट्स मैनेजेबल। या अगेन इट्स या देयर वाज नो इशू बिकॉज़ इट्स अ ह्यूज रेन टुडे एवरीवेयर, बट वी आर ट्राइंग आवर बेस्ट, नो प्रॉब्लम। I will come to the Bollywood journey in my next question. But before that, please allow me to talk about you have mentioned Ashank Bapuri, and A Base Footwork already exists. That you have designed Bapuri and make it is an integral part of your concert. Now many flute players are following your steps. Many flute manufacturers are selling Ashank Bapuri. Even those who are not your disciples, they also so how was the Shankarachari invented, and how do you feel when your lot of young generation is following footsteps in respect of Shankarachari? No, I feel very happy. Though as you said very rightly, the A base was always there. बट वो जो इम्पोर्टेंट पार्ट वो कॉन्सेप्ट में होना चाहिए बीनकारी अंग में, क्योंकि मंत्र सप्तक के आलाप के लिए जैसे सुरबहार में होता है, रुद्र वीणा में होता है, तो उसको बहुत अच्छे तरह से पंडित रविशंकर जी के साथ रहने की वजह से बीनकारी अंग के आलाप ने बहुत गहरी छाप छोड़ी मेरे अंदर, तो उसको एक इंटीग्रल पार्ट बनाने का प्रयास मेरे हाथ से भगवान ने करवाया 1988 में, जब मैं मॉस्को से आया पंडित जी के साथ टूर करके, तो पहला एल्बम मैंने उस ढंग से बनाया जैसे कि आप सब जानते हैं। और उसमें फिर उसको बहुत एक फेमस एल्बम था जिसमें जाकिर जी मेरे साथ बजाए, वो हार्ट टू हार्ट जो आई थिंक 95 में मैंने रिकॉर्ड किया, तो 26 साल उसमें मैंने शंकर बांसुरी में आलाप किया है। तो जाकिर जी भी काफी इंप्रेस हुए थे और बोले कि ये साउंड आपका बड़ा कमाल है और इसको लग रहा है कि ये कॉन्सर्ट का हिस्सा ही बन गया आप, तो ये बहुत बड़ा उनकी तरफ से एक मेरे बड़े भाई की तरह है। और वो सिर्फ तबला प्लेयर ही तो नहीं, वो एक संपूर्ण म्यूजिशियन है, एक थिंकर है। सो थिंकर म्यूजिशियन दूसरे को देखते हैं क्या काम कर रहे हैं और उनको मालूम पड़ता है कि ये लगे हुए हैं तो कहीं जाना चाहते हैं ये। तो वो अभी बात रही कि कोई मेरा नाम ले चाहे नहीं ले, वो मुझे खुशी होती है क्योंकि ये सब मैं अपने साथ तो नहीं ले जाऊंगा। I'll not take this with me, whether they take my name or not, but they know that this comes from Ronuji. I have not did any patent on it purposely. See, if they're, you know, this Poonam flutes, this and this, they're all using Shankar Bansuri name. They know that Shankar Bansuri is registered on my name. Yes, but if yes, I yes. Then it's not nice, you know. It's really, it's registered on my name, but on a spiritual ground, I think differently. I think that कुछ तो म्यूजिक में अच्छा हुआ, नहीं तो थोड़ा बांसुरी इंफीरियर लगता था सितार के सामने, क्योंकि सितार वाले तो अलग तार लगा के नीचे चले जाएंगे, सरोद भी जा रहा है, तो बांसुरी ने क्या अपराध किया भाई। तो वो उसको मैंने एक चार होल का, तो मेरे गुरुजी पन्ना बाबू बजाते थे ए बेस चार होल का, मगर छह होल का नहीं, उसमें जो बहुत काम करना पड़ा या वो बहुत मुझे खुशी देता है कि जो फ्रेजेस बीनकारी के होते हैं वो इतने गहरे होते हैं कि वो मंत्र सप्तक में शंख बांसुरी के लाने से बहुत कुछ संभव हुआ और आगे भी होगा। Yes, yes, because sometimes people forgot to give a proper credit about Shankh Bansuri and still you just it's not about it's a subject which matters, you know. कभी कभी कुछ चीजों की तारीफ होती है उनके होने के 100 साल बाद, तो किशन महाराज जी का उनको सब याद आता है, जब उनके साथ बजाया मैंने हरी भरो तो जनरेशन एल्बम में, तो बोले कि जो जो आलाप तुम कर रहे हो अभी, जो कोशिश कर रहे हो, वो तुम्हारा टेप लगा के भी तुम्हारे मरने के बाद बांसुरी वाले सुन के रोएंगे और प्रयास करेंगे कि ऐसा बजाए। तो वो उनकी बात बहुत बड़ी थी और वो बस ठीक है, तो वो भगवान के चरणों में देना है, जो आप करते हैं उसको क्रेडिट छोड़ के उधर देना है, जो जहां से ये आया है, हमारा तो है नहीं।
बिनकारी के बारे में ही मैं आपको अभी पूछने वाला हूँ कि इट्स अवर मेन यू नो मेन सोल ऑफ बिनकारी बिनकारी अंग से जाना, तो कैन यू जस्ट शेयर विद ऑल द ऑडियंस बिनकारी क्या है, कैसे किया जाता है, कहाँ से उत्पत्ति हुई है? हाँ, बिनकारी अंग और द्रुपद के आलाप में जो गहराई होती है, बीन मतलब बीना, रुद्र बीना, तो बहुत साल तक ऐसा भी कंफ्यूजन रहा जो जो स्नेक चार्मर जो बीन का जो जो सपेरे लोग होते हैं वो जो बीन बजाते हैं वो तो आदिवासी कल्चर से वो आया है, जो स्नेक चार्मर्स जो सपेरे लोग जो बजाते हैं वो बीन अलग है, तो वो बाद में उसका नाम हो गया, तो वीणा को बीना भी बोलते हैं ईस्टर्न साइड में, तो बीना वादक जैसे आप देखिए अलाउद्दीन बाबा के जो गुरु थे उनको बीनकारी बोलते थे, और संगीत सम्राट तानसेन जो है ज्योतिर्ना मिश्रा के नाम से मशहूर थे, तानसेन नाम पढ़ने से, तो वो जो तन्ना मिश्रा थे की बेटी का नाम था सरस्वती और वो बीनकार ओके थे उस जमाने में, जैसे इनायत खान बीनकार आ गए तो बीनकार लोग आ गए, तो वो जो बीनकार मतलब जो वीणा में उस तरीके के आलाप करे जो जिसमें कि ठुमरी के फ्रेजेस ना हो, और वो बहुत आध्यात्मिक आलाप होता है, डिपेंड करता है कि वो बीनकारी लग रहा है कि नहीं, तो बहुत बड़ी बात है, इसीलिए में का गहराई नजर आना चाहिए ये एक शब्द में, बिकॉज मेहर घराने का वो सबसे आत्मा ही हम कह सकते हैं बीनकारी, और वो इट इज वेरी डिफिकल्ट ऑन इट्स वेरी डिफिकल्ट यस देयर इज अ लिटिल साउंड फ्रॉम योर साइड कैन यू जस्ट चेक अच्छा माय साइड इज आई मीन अ गुड नेट problem again because of the rain took it from okay abhi theek hai better yes yeah. yes I know you are not playing, can I request you to sing one phrase to it will help you understand us what is bhinkari and जैसे देखिए आज तो थोड़े बजाने की तैयारी में था नहीं, अभी कभी लगता है कि वो मिस हो रहा होता है कभी कभी इंटरव्यू में, फिर भी मैं एक छोटा सा फ्रेज मैं गाता हूं देखिए, क्योंकि जब तक आप गाएंगे नहीं किसी अंग को किसी विधा को तब तक आप बजाएंगे कैसे, बजाएंगे भी तो उसमें कुछ आत्मा मिसिंग होगा, कुछ ना कुछ चीजें रह जाएंगी बाहर, बिल्कुल तो जी। आप शाम का वक्त है अगर आप देखिए, चलिए आप बारिश का समय है आप इस राग को देखिए, रामदासी मल्हार का एक फ्रेज है, इस फ्रेज से ही एक शांति एक ठहराव जीवन में आ रहा है, ये फैंसी फ्रेजेस नहीं है कि जिससे हम लोगों को चार्म करने के लिए कुछ बजा रहे हैं, ये वाहवा लेने का नहीं है, ये अंतर आत्मा को छूने के वो द्रुपद के जो गहरे फ्रेजेस हैं, तो बीनकार लोग ऐसे ही आलाप करते थे। उस्ताद वजीर खान साहब का आप देखिए बीनकारी कहते थे, जिनसे अलाउद्दीन खान साहब ने सीख के इतना बीनकारी अंग को फिर गतकारी अंग में लाके मैयर घराने का जो इतना वो किया,
उनको बिंका रबाबिया बोलते हैं, जैसे आशीष दा जो हमारे खलीफा अभी जो वो बोलते हैं हम बिंका रबाबिया लोग हैं। तो बिंका रबाबिया अगर है, रबाबिया इसलिए बोलते हैं कि देखिए, तो वो उसने रबाबिया क्योंकि रबाब से सरोद आया इसे रबाबिया हो गया, और बिंका सरोद से आया, रुद्रवीणा से आया, तो ये क्या सुंदर कनेक्शन है देखिए। तो इसीलिए उस उनके आलाप में जो स्वर समूह होते हैं उनके लगाव आंदोलन और उनका स्लोपना ये सब कुछ लेके चलता है। तो गहरा सब्जेक्ट है, सेमिनार में भी समझूंगा मगर आप लोग को तो मैं समझाता रहता हूँ क्लास में जब भी हमारा। तो but still you have guided a lot small time वो गजेट और मेड आपने जो कहा बाप ने immediately रोल पे आ गया। थैंक यू। गजेट तो है ही और आंदोलन का भी बहुत प्रयोग का, कुछ फ्रेजेस को आप कण से जो चला लेना चाहते हैं, तो जैसे अगर बांसुरी में अगर आप समझे कि ऐसे करने से वो आंदोलन की बात क्लियर नहीं होगी, तो वो थोड़ा फैंसी जरूर लगेगा मगर दैट्स यू हैव टू अंडरस्टैंड द डेप्थ ऑफ द फ्रेजेस टू नो द बीनकारी। इट्स नॉट ऊपर ऊपर से, इट इज डीप डीप। यस, पहले ध्रुपद को सुनना पड़ेगा, तो ध्रुपद से सब गीत आ रहा है हमारा। यस आई बिलीव, yes I believe all flute players and learners would not disappointed. Binkari alap is very deep and we have to listen it lot of time, we have to understand Drupad to understand it. Thank you absolutely for the wonderful guidance. My next question is, there was an event happened in Moscow when you are with your Guruji Pandit Ravi Shankar ji. Can you just share that with us? So there was some important message he has given, just like a Brahma Gyan. Moscow Festival of India is बहुत यादगार रहा और इसीलिए उसमें तो आप लोग जैसे जानते हैं कि मॉस्को चैम्बर ऑर्केस्ट्रा की जो पीस था वो बजाना बहुत मुश्किल था, फेमस इंसिडेंट है मेरे लाइफ का। तो उसीलिए उसमें पंडित जी वहाँ के जो ऑर्केस्ट्रा वाले थे जो कंडक्टर थे उन लोग को हमारी पीस बजाने के लिए मुश्किल हो रहा था वहाँ के ऑर्केस्ट्रा मेंबर्स को, तो उन्होंने कहा कि हमारा पीस आपके म्यूजिशियन भी बजा सकते हैं कि नहीं जरा दिखाइए। तो इट वॉज काइंड ऑफ नॉट रियल चैलेंज बट इट वॉज काइंड ऑफ यू नो टेस्टिंग योर टैलेंट। So, you know, sometimes you have been tested and you have to prove that you really face the challenge or kind of music becomes challenge at times, should not be, but at times it becomes. तो कभी कभी ऐसे वक्त आते हैं कि जब आपको बताना पड़ता है कि आपने क्या रियाज किया है, तो वो ये वो वक्त था। तो फिर मैंने हाथ उठा के कहा कि मैं बजा सकता हूँ, मैं आप कहें तो गुरु जी का बहुत आशीर्वाद मिला कि फिर उन्होंने बोला कि जाके दिखाओ हम कौन से देश से आए हैं। तो वो एक आशीर्वाद है, इसमें कोई वेंजेंस का बात नहीं, ये है कि गुरु कभी आपको टेस्ट करते हैं और आपको गुरु परीक्षा देनी पड़ती है, इतनी सी बात है। थैंक यू सो मच। आई एम कमिंग टू योर बॉलीवुड जर्नी, यू हैव वर्क इन बॉलीवुड विद ऑलमोस्ट एवरीवन, यू हैव वर्क विद लता दीदी, यू हैव वर्क अ लॉट विद पंचम, बॉलीवुड जर्नी, अभी तो बॉलीवुड बोलते हैं तभी तो इंडियन फिल्म इंडस्ट्री बोला जाता था। बॉलीवुड जर्नी, मैं कभी बॉलीवुड बजा की आई वॉज जस्ट प्लेइंग क्लासिकल ऑनली from the 6 years of my age, and I did my first live concert at 13 years of my age, big concert. I mean, I was playing from 6-7 saal ki umar se.
One second, Guruji, I am not able to hear you. We are showing that it's a good network. Can I please listen? Am I audible? You are audible, perfect. I'm not able to hear you, Guruji. I'm not able to hear you. Audience hear you? Acha, can any audience write that if they can listen to me? No? Mera aa raha hai aapko awaaz Pandit ji? Yes, mera aa raha hai. Ekdam sahi hai. Aapko mujhe bilkul nahi aa raha hai. Rejoin. Kare hum? Acha hua. To बहुत सारे क्वेश्चंस अच्छी तरह आ गए और मेरे ऑडियंस को भी अच्छा लग रहा है और सबके आशीर्वाद, थैंक यू. और मनीष सिंह जी आ गए, बहुत सारे लोग आए हैं और सब लोग सुन सकते हैं मुझे, मैं देख सकता हूँ. कौस्तुभ के साइड में कुछ प्रॉब्लम है, तो फिर मिलेंगे. और आज की जो क्लासिकल म्यूजिक, ये जो ग्रुप है चैतन्य का, वो इतना सुंदर है और ऑब्वियसली बहुत अच्छी चीजें आज शेयर हो पाई. और फिर मिलेंगे.